पिता चलाते थे ऑटो। अब टीम इंडिया के इस खिलाड़ी ने परिवार को दिया गिफ्ट, खरीदी लग्जरी कार, कीमत जान हैरान रह जाएंगे आप। सिराज की इस लग्जरी कार की कीमत की बात करें तो यह 2.50 करोड़ रुपए है। बता दें कि भारत में लैंड रोवर कार की कीमत 68 लाख रुपए से शुरू होती है, जबकि इसकी अधिकतम कीमत 2.50 करोड़ रुपए है। आपको बता दें, हैदराबाद के एक गरीब मुस्लिम परिवार में पैदा हुए मोहम्मद सिराज के पिता मोहम्मद गौस एक ऑटो रिक्शा चालक थे।